अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, और हमारी चैनल पे आप नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारी आगे की वीडियो देख सकें। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हम जब भी हमारे नए वीडियो अपलोड करें तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। अगर आप ऑलरेडी हमारे सब्सक्राइबर हैं तो आपको थैंक यू सो मच।